आपका स्वागत है BK बृहद आयुर्वेद में। तो मैं आज आपके लिए एक नया विषय लेके आया हूँ, जो कि आज हर घर में हर जगह पे बीमारियाँ हो रही है। उसका मेन कारण है वायरस और बैक्टीरिया। हर मौसम में वायरस बदलता है, बैक्टीरिया बदलता है, जिससे हमारी कई सारी बीमारियाँ होती हैं। ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो हमें कमज़ोर बना के रखती हैं। सर्दी जुकाम बार बार होना, थकान से महसूस होना, काम में मन नहीं लगना। इसका मेन कारण है हमारा इम्यून सिस्टम, हमारी प्रतिरोधक क्षमता, रोगों से लड़ने की ताकत। ये जब हमारे शरीर में कम होती है तो ये वायरस, ये बैक्टीरिया हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं और हमें रोगी बना देते हैं। हमारे शरीर में वैसे तो बहुत सारी क्षमता है, परंतु क्या होता है कि इसके लिए समय चाहिए और कुछ औषधि की आवश्यकता है, जो हम सेवन करें तो हमारा शरीर ठीक रहता है। आज हम देख रहे हैं कि अंग्रेजी में बहुत सारी दवाइयाँ बन गई हैं, लेकिन ऐसी सभी दवाइयाँ नहीं है जो सब बीमारियों को ठीक कर दें। कुछ दवाइयाँ हैं जो 10 से 20% तक की बीमारी को तो ठीक कर देती है। बाकी बीमारियों के लिए हमारे शरीर को लड़ना पड़ता है और हमारे भोजन वगैरह में हमें परिवर्तन करना पड़ता है। हमारा भोजन भी हमारे इम्यून सिस्टम को बनाने में बहुत सहयोग करता है। इस सबके जानने के लिए हमें पहले हमारे जानना होगा कि इम्यून सिस्टम या हमारी प्रतिरोधक प्रणाली क्या है। इस प्रणाली को जानने के लिए हमें खून की जांच करवाना पड़ती है, जिस जांच का नाम है CBC। वो जांच है जिसमें हमें पता लग जाता है कि हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन कितना है, RBC कितनी है, WBC कितनी है, प्लेटलेट कितनी है, इस्टोफिल बढ़ा है घटा हुआ है, आपका ESR कितना घटा बढ़ा हुआ है, न्यूट्रोफिल आपके शरीर में कितना बढ़ा हुआ है, लिम्फोसाइट आपकी किस कंडीशन में है। ये सारा देखने के बाद हमें पता लगता है कि हम कहीं न कहीं वीक हैं। क्या वीक है कि हमारे शरीर में जो बीमारी से लड़ने की क्षमता है WBC की, जिसको रक्त की सफ़ेद कणिकाएं कहते हैं, सफ़ेद कणिकाएं जो लड़ती हैं और हमारे शरीर को सबल बनाती हैं। और जब सफ़ेद रक्त कणिकाएं सही तरीके से बनती हैं तो RBC सही बनती है, और जब RBC सही बनती है तो प्लेटलेट भी सही बनती है। और ये सब बनने के कारण हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है। तो मित्रों, आज के समय को देखते हुए हमने एक नया नुस्खा तैयार किया है, जो आज की तारीख में परम आवश्यक है। इस नुस्खे का सेवन करने से हमारे शरीर की इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, मजबूत होता है। ये चीज़ें सब हमारे रसोई में, हमारे भोजन में, हमारे मसालों में है, लेकिन हमें पता नहीं है। और पता भी अगर है तो हम लापरवाही बस उसे उस मात्रा में सेवन नहीं करते जिस मात्रा हमें चाहिए। आज भयंकर चलन हो रहा है मार्केट में, मोटापा कम करने के लिए, शुगर कंट्रोल करने के लिए, वजन कंट्रोल करने के लिए, अपने आप को अच्छा सुंदर दिखने के लिए, बाल न झड़े, आंखें अच्छी बढ़िया रहे, चश्मा नहीं लगे, ऐसी सब चीज़ों के लिए हम बहुत सारी चीज़ें सेवन करते हैं। पर मैं तो आपसे निवेदन करूंगा कि छोटा सा नुस्खा मैं बताऊंगा, जिसको अगर आप ग्रीन टी की तरह इस्तेमाल करेंगे तो आपका BP कंट्रोल रहेगा, वजन कंट्रोल रहेगा, शुगर कंट्रोल रहेगी, आपका डाइजेशन सही रहेगा, आपकी किडनी फिट रहेगी, आपका लीवर टोन होते रहेगा, आपके इंटेस्टाइन मूवमेंट सही रहेंगे, आपका यूरिन सिस्टम बिल्कुल सही रहेगा। तो मित्रों, नुस्खा है आपके सामने, एक छोटा सा नुस्खा है जो आप घर में एक बार बना लें तो डेली इस्तेमाल करेंगे और आपका इम्यून सिस्टम अपने आप में इतना स्ट्रांग हो जाएगा। तो लिखिए। सबसे पहले हम डालेंगे जायफल। जायफल पाउडर एक ऐसी दवा है जो खाने में स्वाद तो बढ़ाता ही है, वहीं मुंह के अंदर के सभी स्वाद और रसों को ठीक करता है। इसके अलावा जायफल हृदय को ताकत देकर शरीर को स्वस्थ रखने में भी बहुत सहायक है। रिसर्च के मुताबिक जायफल का रोज़ाना सेवन करने से खून पतला होने के साथ साथ अनेक वात रोग, हाई BP, लकवा आदि रोगों को शरीर से बचाता है। यह एक एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी फंगल, एंटीसेप्टिक गुण रखता है। यह हमारे लीवर और किडनी की टॉक्सिन को बाहर निकालने में बहुत ही सहायक है। यह मूत्राशय में पित्त को बढ़ा देता है, जिससे विषैले जीवाणु बाहर निकल जाते हैं। इसके सेवन से हमारा इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होता है। यह उत्तेजक होने के कारण बुद्धिवर्धक एवं श्वास काश रोग में भी बहुत उपयोगी है। यह कृमिनाशक होने के साथ साथ अफारा अपच को दूर करने और भूख लगाने में भी बहुत सहायक है। हाँ, अगली औषधि है आपकी लौंग। लौंग दिखने में छोटा होता है, परंतु इसके अनेक चमत्कारी लाभ हैं, जो जानकर ताज्जुब होगा कि लौंग एसिडिटी, सर्दी, खांसी से लेकर दमा, शुगर जैसी
अनेक रोगों के उपचार में परम उपयोगी है। लौंग एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण ही एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक, एंटीफंगल के साथ साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। लौंग में विटामिन के साथ साथ जिंक, कॉपर, मैग्नीशियम जैसे अनेक खनिज भी पाए जाते हैं, जो खून को पतला करके शुगर, हाई बीपी जैसी समस्या को आसानी से ठीक करता है। लौंग इन्हीं गुणों के कारण आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ा कर रखता है और हमारे शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। अब तीसरी औषधि है आपके सामने काली मिर्ची। स्वास्थ्यवर्धक एवं खाने में जायका बढ़ाने के गुणों के कारण काली मिर्ची को मसालों का राजा भी कहा जाता है। काली मिर्ची में पेपराइन नाम का रसायन पाया जाता है, जिसकी वजह से इसका स्वाद तीखा होता है। आयुर्वेद में बताया गया है कि काली मिर्च के सेवन से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिससे शरीर स्वस्थ बना रहता है। यह शरीर में पहुंचने वाले बाहरी संक्रमण को रोकती है, साथ ही यह कब्ज की समस्या को दूर करती है। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो आपको सर्दी खांसी से राहत दिलाने में मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें कई फाइटो एक्टिव न्यूट्रिशन होते हैं, जो फैट सेल्स को तोड़ने का काम करते हैं, जिससे वजन कंट्रोल में रहता है। अगली औषधि है अजवाइन। अजवाइन जो कि अपच, गैस, कब्ज और बदलते मौसम की सर्दी खांसी का एक रामबाण औषधि है। इसके साथ ही इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और जलन रोधी तत्व पाए जाते हैं, जो न सिर्फ छाती में जमे कफ से छुटकारा दिलाते हैं, बल्कि सर्दी और जुखाम तथा साइनस में भी आराम देते हैं। इसके साथ ही सर्दी से होने वाले सिर दर्द में भी आराम मिलता है। अब हम काढ़े में सौंठ डालेंगे। सौंठ ना हो तो हम अदरक को भी कसकर डाल सकते हैं। इसमें जिंजरोल होता है, जिससे मसल्स मजबूत होती है, और इसके अलावा सौंठ दर्द निवारक, कैंसर से बचाव, हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना, पाचन में सहायक, कोलेस्ट्रॉल को कम करना, सर्दी खांसी, जी मचलाना जैसी अनेक समस्याओं का समाधान भी है। अस्थमा के मरीजों के लिए तो सौंठ एक वरदान है। साथ ही सौंठ पाचन संबंधित सभी परेशानियों को दूर करके हमारे पाचन तंत्र को और हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, क्योंकि 80% शरीर की बीमारियों का कारण हमारा बिगड़ा हुआ पाचन तंत्र ही होता है, जिससे हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। हाँ, इसके बाद हम डालेंगे काढ़े में हल्दी। हल्दी जहाँ एक को हमारे खाने में स्वाद और रंग को बढ़ाती है, वहीं इसका उपयोग सौंदर्य वृद्धि और स्किन की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा हल्दी शरीर को स्वस्थ रखने में भी सहायक है। कई रिसर्चों के मुताबिक हल्दी रोजाना खाने से शरीर में बनने वाला पित्त या एसिड ज़्यादा बनता है, जिससे खाना आराम से पच जाता है। हल्दी में वैसे तो प्रोटीन, विटामिन ए, कार्बोहाइड्रेट और अनेक मिनरल्स प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसी कारण से यह एंटीऑक्सीडेंट है, एंटीफंगल, एंटीसेप्टिक और कई गुण पाए जाते हैं। हल्दी हमारे लीवर और किडनी के टॉक्सिन को बाहर निकालने का काम भी करती है। हल्दी में कर्क्यूमिन नाम का तत्व पाया जाता है, जो अनेक बीमारी से बचाता है और गाल ब्लैडर यानी कि मूत्राशय के पित्त को बढ़ा देता है, जिससे हमारे शरीर के विषैले जीवाणु तत्व पेट से बाहर निकल जाते हैं। रोजाना हल्दी के सेवन से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत रहता है, जिससे हमारा शरीर हर बीमारी से लड़ने के लिए हर मौसम में तैयार रहता है। इसके अलावा यह डायबिटीज़, कैंसर से भी बचाव करती है। हल्दी किसी भी प्रकार की खांसी को जड़ से ठीक कर देती है। अब हम सभी औषधियों की मात्रा लिख लेते हैं। इस मात्रा में इन औषधियों को आपको इकट्ठे करना है और इकट्ठा करके पाउडर बना के रखना है। तो लिखिए मात्रा: जायफल 2 ग्राम, लौंग पाउडर 2 ग्राम, काली मिर्च पाउडर 2 ग्राम, अजवाइन 4 ग्राम, सौंठ 4 ग्राम और हल्दी पाउडर 4 ग्राम। टोटल पाउडर आपका हो रहा है लगभग 18 ग्राम।
इस 18 ग्राम पाउडर को आप एक डब्बी में भर के रख लीजिए। अब इसके लिए आपको एक आदमी की मात्रा अगर निकालना है तो 2 ग्राम की मात्रा में 2 कप पानी में इसको बॉयल कीजिए, लगभग 1.25 कप पानी रह जाए, तब आराम से छान के गुनगुना होने पर सिप सिप करके इसे पीना है। इसे डेली एक बार पीने से आपके शरीर के इम्यून सिस्टम, इम्यूनिटी पावर, आपके सुरक्षा तत्व, आपका सुरक्षा तंत्र इतना मजबूत, इतना स्ट्रांग होगा कि आप पर कोई भी बैक्टीरिया, वायरल या मौसम के परिवर्तन से होने वाले रोग आप पे अटैक नहीं करेंगे। इस औषधि का छोटे बड़े सभी सेवन कर सकते हैं। बच्चों का अगर सेवन कराना है तो आधी मात्रा दें, उसमें थोड़ा शहद मिला लें ताकि बच्चा आसानी से पी ले। वैसे तो इसको 2-3 दिन पीने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि इसको पीने से आपको एक प्रकार का आनंद मिल रहा है, एक प्रकार की शक्ति मिल रही है, एक प्रकार की विशेष ऊर्जा मिल रही है। इसके सेवन करने से आपके डाइजेशन में ऑटोमेटिक सुधार होगा। आपका यूरिन सिस्टम, आपका ब्लैडर सिस्टम, आपका लीवर सिस्टम, सारे सिस्टम आपके अपने सही सही जगह पर आ जाएंगे। इस दवा का सेवन करने से सारे रोग ऑटोमेटिक दूर होते हैं, चाहे वो स्किन की प्रॉब्लम हो, चाहे डाइजेशन की प्रॉब्लम हो, चाहे आपको एलर्जी की प्रॉब्लम हो, चाहे और भी अनेक प्रकार की जैसे शुगर है, वीकनेस है, बीपी हाई है, बीपी लो है, ये सारे सिस्टम आपके ठीक होते हैं। इस दवा का सेवन रेगुलर करने से आपको कभी भी कोई रोग नहीं सताएगा, ना ही कोई रोग आपको परेशान करेगा। दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लग रही है तो इसे शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको अगली जानकारी मिलती रहे।